Let's continue our chapter 8, that is wonders of air. In earlier, we already discussed about air, composition of air, atmosphere, ozone layer, and some properties of air also. Now, air exert pressure, it's another property of air. Air exert pressure. So air has weight. We have already discussed that air has weight. So it must occupy space, and anything that occupies space that exert pressure also. Gas exert pressure in all direction. Underline this word. Gas exert pressure in all direction. They also exert pressure in the inner wall. In fact, in the inner wall of the container that contains that gas. Come to the knowledge desk. Pressure exerted by air is called atmospheric pressure. जो प्रेशर एयर में एग्जर्ट करती है दैट इज़ कॉल्ड एटमोस्फेयरिक प्रेशर एंड द इंस्ट्रूमेंट विच इज़ यूज टू मेजर दैट एयर प्रेशर द इंस्ट्रूमेंट विच इज़ यूज टू मेजर दैट एयर प्रेशर इज कॉल्ड बैरोमीटर कम टू द एक्टिविटी 4 टेक अ कैप्ड बॉटल प्लास्टिक बॉटल एक प्लास्टिक बॉटल जिसके पास कैप हो उसमें एक पिन होल कर दीजिए What will you observe? You will observe that तब भी जो पानी भरा हुआ है उस बॉटल में बाहर नहीं निकलेगा क्यों नहीं निकलेगा I'll explain it to you. Because आपने उस बॉटल में जो होल किया हुआ है बॉटल के अंदर का पानी एग्जर्ट करेगा प्रेशर मतलब वाटर एग्जर्ट द प्रेशर टू कम आउटसाइड द बॉटल बट एयर एग्जर्ट द प्रेशर फ्रॉम आउटसाइड बाहर से एयर एग्जर्ट करेगा प्रेशर टू कीप दैट वाटर वाटर इनसाइड द बॉटल दैट इज वाई द इक्वल The forces inside and outside the bottle remain equal and water does not leak outside from the pinhole. लेकिन जैसे ही हम लोग कैप रिमूव कर देंगे वाटर का प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा एयर प्रेशर से एंड वाटर कम्स आउट यूजेज ऑफ एयर प्रेशर इज यूज टू फिल पिचकारी दीज आर सम एग्जाम्पल्स पिचकारी एंड यूज टू फिल द इंक इन द फाउंटेन पेन ऑल्सो Here is an activity 5 also. You have to do this activity 5. Very easy activity. Take a glass fill of water and keep it upside down in a cardboard. और इस तरीके से उसको उल्टा रखिए कार्डबोर्ड में fill of water को ताकि हवा बिल्कुल ना जाए जैसे ही आप उस कार्डबोर्ड को रिमूव कर देंगे फॉर 1.5 सेकेंड पानी तब भी ग्लास के अंदर रहेगा एंड आफ्टर दैट वाटर के प्रेशर से पानी बाहर आ जाएगा दिस ऑल्सो शोज दैट एयर एग्जर्ट प्रेशर इन इट Come to the checkpoint 1. Fill it. The atmosphere exert up to the height of 800 km. First answer 800. Second, the dash gas is needed for burning oxygen gas. In second, oxygen gas is needed for burning. Third, plant get nitrogen from soil. Third part is soil. Fourth, air exert pressure in all direction. Fourth is pressure. First is 800, second is oxygen, third is soil, and the fourth is pressure. Come to the air pollution. Underline the first and second line. The presence of unwanted and harmful material in the air. Air mein jo unwanted or harmful material present hote hain, they are called air pollution. And that undesirable substance which is present in the air is called pollutant, gandagi. What are the main components of air pollution? Smoke and dust. Basically smoke. Smoke is not only dhuan, it is the mixture of many harmful gases also, which is coming directly from vehicle, automobiles, factories, industries, and many more things. Let's have a look. What are the sources of air pollution? Burning of fossil fuel. Fossil fuels are coal and petrol. Fossil fuels are coal and petrol. Bachche likh lo usme. They release carbon dioxide and other harmful gases into the air which cause air pollution. Industry also releases lots of smoke. Automobiles, airplanes and spacecraft also releases lots of harmful smoke which directly release into the air. Rotting garbage means garbage ka sadna. Open area mein jab garbage sadta hai to usse bhi ek air गंदी एयर एक फॉल स्मेल निकलती है बदबू आती है विच पोल्यूट द एयर नाउ व्हाट आर द अफेक्ट्स ऑफ एयर पोल्यूशन अफेक्ट्स क्या इसका प्रभाव क्या पड़ रहा है एयर पोल्यूशन से एयर पोल्यूशन कॉज एलर्जी डिजीज एलर्जी होती है डिजीज लाइक एस्थमा ब्रोंकाइटिस एंड रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स इट मे लेड टू द इरीटेशन इन आईज इरीटेशन पैदा होती है आईज में थ्रोट में मीन्स गले में एंड इन नोज ऑल्सो
हार्मफुल गैस इज रिलीज बाई एयर कंडीशन. एयर कंडीशनर एंड बच्चे रेफ्रिजरेटर से एक हार्मफुल गैस निकलती है. राइट डाउन CFC, दैट इज क्लोरोफ्लोरोकार्बन. क्लोरोफ्लोरोकार्बन इज द गैस, हार्मफुल गैस रिलीजिंग डायरेक्टली फ्रॉम एयर कंडीशनर एंड रेफ्रिजरेटर. एयर कंडीशनर रेफ्रिजरेटर से डायरेक्टली निकलती है एंड लेट टू डिप्लीट टू द ओजोन लेयर. ओजोन लेयर के बारे में बच्चे हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, तो उसको ये डायरेक्ट डिप्लीट करती है. सो अगर मौसम अच्छा हो तो बच्चे यूज़ ना कीजिए एयर कंडीशनर्स, एंड जितनी ज़रूरत हो उतना ही रेफ्रिजरेटर को ओपन करिए. अदरवाइज़ डू नॉट ओपन दैट रेफ्रिजरेटर, कीप इट क्लोज ओनली. जितनी ज़रूरत हो उतना ओपन करके तुरंत बंद कर दीजिए. पोल्यूटेड एयर किल्स प्लांट एंड प्लांट पार्ट. बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल, जब फॉसिल फ्यूल बच्चे जलते हैं तब कार्बन डाइऑक्साइड लार्ज अमाउंट में निकलती है, जिसकी वजह से टेम्परेचर एटमोसफियर का बढ़ता है और उसकी वजह से बच्चे ग्लोबल वार्मिंग होती है, विच थ्रेट टू द लाइफ ऑन द प्लानट अर्थ. प्लानट अर्थ में जो जीव है, जो जिंदगी चल रही है, उसको डायरेक्टली हार्म करता है, उसको डायरेक्टली डैमेज और नुकसान पहुंचाता है. तो अंडरलाइन दिस फिफ्थ पॉइंट, बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल इंक्रीजिंग द अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इन एयर विच इंक्रीज द टेम्परेचर ऑफ द एटमॉस्फेयर एंड दिस इज कॉल्ड ग्लोबल वार्मिंग. लेट्स टेस्ट द एक्टिविटी 6. अपने घर के किसी एल्डर से बोलिए कि चलिए हम लोग टू व्हीलर में कहीं घूमने चलते हैं, थोड़ी देर बाद घूम के आइए और अपने चेहरे को जो टिश्यू पेपर होता है उससे साफ़ कीजिए. वॉट विल यू ऑब्जर्व ऑन दैट टिश्यू पेपर, पहले करके देखिए. देन आई आस्क यू वॉट यू ऑब्जर्व. आई विल ऑब्जर्व दैट काफ़ी डस्ट आ गया था मेरे चेहरे में, एंड दिस इज़ द डायरेक्ट प्रैक्टिकल विच यू अंडरस्टैंड दैट एयर मस्ट हैव पोल्यूशन इन इट, पोल्यूटेंट्स इन इट विच पोल्यूट एयर. टर्न द पेज. कंट्रोलिंग ऑफ एयर पोल्यूशन, देर आर मेनी वेज टू कंट्रोल एयर पोल्यूशन. सबसे अच्छा जो कंट्रोल करेगा एयर पोल्यूशन, दैट इज़ प्लांटिंग ट्रीज. ट्रीज क्या करता है, पहले भी मैंने बताया था व्हेन आई एम टीचिंग यू अबाउट द फोटोसिंथेसिस, दैट इट ट्रैप मोस्ट ऑफ द कार्बन डाइऑक्साइड फॉर द प्रिपरेशन ऑफ फूड. तो कार्बन डाइऑक्साइड को ज़्यादा से ज़्यादा एयर से वो ले लेगा एंड गिव ऑक्सीजन टू अस. रेगुलर पोल्यूशन चेक, ऑटोमोबाइल्स में रेगुलर चेकअप होना चाहिए कि पोल्यूशन उनके इंजन से, उनके व्हीकल से ज़्यादा तो नहीं निकल रहा है, उनका व्हीकल ज़्यादा फ्यूल तो नहीं ले रहा है जिसकी वजह से ज़्यादा बर्न होने पर पोल्यूशन फैल रहा है. सोलर एनर्जी को यूज़ करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे हम लोग फ्यूल की खपत कम करेंगे और मतलब फ्यूल यूज़ कम करेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, सिंपली एयर पोल्यूशन थोड़ा कम होगा. ऑटोमोबाइल्स में CNG जैसी गैसेस को, CNG का फुल फॉर्म बच्चे कंप्रेस नेचुरल गैस, इट इज़ रिटन ओवर हियर, अंडरलाइन इट एंड लर्न इट ऑल्सो. कंप्रेस नेचुरल गैस इज द फुल फॉर्म ऑफ CNG. वी कैन यूज दिस फ्यूल ऑल्सो बिकॉज इट इज़ नॉन पोल्यूटिंग फ्यूल. यूज इको फ्रेंडली स्प्रेज एंड कॉस्मेटिक बिकॉज आफ्टर थ्रोइंग दिस इट कैन बी ईजिली डिकम्पोज. कम टू द चेक पॉइंट 2, सर्किल द ऑड वन आउट. सिंपली पेट्रोल डीजल एंड कोल CNG, तो CNG इज़ द नॉन पोल्यूटिंग फ्यूल, अंडरलाइन CNG. ब्रोंकाइटिस मलेरिया जॉन्डिस कॉलेरा. ब्रोंकाइटिस, दिस इज़ द डिजीज कॉज्ड बाय एयर पोल्यूशन एंड अदर 3 आर कॉज्ड बाय माइक्रोब्स. ट्रीज, एरोप्लेन, कार, एयर कंडीशन. तो ट्रीज इट प्रोड्यूस नो हार्मफुल गैस. कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन एंड ओजोन. So I hope that you understand this chapter. If there is any problem, ask me directly in live class. All right, till then, stay home, stay safe.